अस्सलाम वालेकुम। आज बना रहे हैं गोभी गोश्त की रेसिपी। बहुत अच्छी लगती है। अब स्टार्ट करते हैं बनाना। मसाला पीस लेंगे। सूखी लाल मिर्च, अदरक, लहसुन, प्याज पीस लेंगे। बड़े का गोश्त धो लिया था आधे घंटे में पानी रख के। अब इसके अंदर डाल दिया मसाला, लहसुन, प्याज, अदरक पीस के डाल दिए हैं। इसमें जाएंगे मसाले, धनिया पाउडर, नमक, थोड़ी सी हल्दी। अब इसके अंदर जाएगा सरसों का तेल। अपने हिसाब से डालें तेल, कितना खाते हो। अब इसे मिक्स करके ना, अब इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा पानी गलाने के लिए। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसे गैस पर रख दिया है। अब 3 4 5 सीटी लगा लेंगे जब तक गोश्त गल जाए। बोटी अच्छे से गल गई है। अब इसके अंदर डालेंगे टमाटर और हरी मिर्च। अब पिसा हुआ गरम मसाला आधी चम्मच। अब इसे अच्छे से भून लेंगे। जो थोड़ा सा बहुत पानी है ना, उसको अच्छे से पका लेंगे। इसे अच्छे से भून लेंगे गोश्त को। अब इसे तेज आंच पे भून लेंगे। अब अच्छे से भून गया है। अब इसके अंदर डालेंगे गोभी और मटर। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, भून लेंगे इसे। अच्छे से भुन गया है। अब इसके अंदर डालेंगे आधा गिलास पानी। गोभी और मटर अच्छे से गल जाए इसलिए पानी डालते हैं। अब इसे 2 या 3 सीटी लगा लेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे हरा धनिया। अब इसे अच्छे से ना मिक्स कर लेंगे। गोभी गोश्त रेडी हो गया है। माशाल्लाह कितना अच्छा कलर आया है। आप भी ज़रूर ट्राई करना। बहुत सिंपल रेसिपी है।